Hello everyone, myself Dilip Singh and you are watching Economics by Singh sir. So students, लास्ट वीडियो में हमारे डिस्कशन का पार्ट था कैरेक्टरिस्टिक्स और फीचर ऑफ स्टैटिस्टिक्स एंड स्टैटिस्टिकल स्टेजेस एंड स्टैटिस्टिकल टूल्स. स्टूडेंट्स क्लियर? नाउ इस पर्टिकुलर वीडियो में हम उसके आगे का पार्ट डिस्कस करने वाले हैं एंड देन उसके आगे का पार्ट जो है वो क्या है, स्कोप ऑफ स्टैटिस्टिक्स. क्लियर स्टूडेंट्स? सो अंडर द स्कोप यहां पर हम लोग नेचर ऑफ स्टैटिस्टिक्स क्लियर एंड देन सब्जेक्ट मैटर ऑफ स्टैटिस्टिक्स एंड लिमिटेशंस ऑफ स्टैटिस्टिक्स जो है वो डिस्कस करने वाले हैं स्टूडेंट्स. क्लियर? तो आज की जो वीडियो वो काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली, इसलिए वीडियो को एंड तक जरूर वॉच करना. क्लियर? सो स्टूडेंट्स जल्दी से वीडियो स्टार्ट करते हैं. नाउ स्कोप के रिगार्डिंग क्लियर सारी जो इंफॉर्मेशन है वो यहां पर हमने मेंशन कर दी है. क्लियर? सो फर्स्ट ऑफ ऑल हम लोग डिस्कस करेंगे अंडर द स्कोप नेचर ऑफ स्टैटिस्टिक्स, सब्जेक्ट मैटर ऑफ स्टैटिस्टिक्स एंड लिमिटेशंस ऑफ स्टैटिस्टिक्स. क्लियर स्टूडेंट्स? सो फर्स्ट ऑफ ऑल जो हमारे डिस्कशन का पार्ट होने वाला है वो है नेचर ऑफ स्टैटिस्टिक्स. क्लियर? तो ये स्कोप के अंडर हम तीनों हेडिंग्स जो है वो डिस्कस करने वाले हैं. क्लियर? सो स्टैटिस्टिक्स का स्कोप, स्कोप मींस व्हाट? फील्ड एंड एरिया. ठीक है? तो स्टैटिस्टिक्स का एरिया क्या है? ठीक है? स्टैटिस्टिक्स का जो एक्सटेंशन है वो कहां तक है? क्लियर? किस लिमिट तक हम लोग स्टैटिस्टिक्स की स्टडी करते हैं एंड देन स्टैटिस्टिक्स में सब्जेक्ट मैटर क्या है? क्लियर? इट मींस कि क्या यहां पर स्टडी जो है मेनली होती है स्टूडेंट्स. क्लियर? तो ये जो पार्ट है ये हमारे आज के डिस्कशन का पार्ट होने वाला है स्टूडेंट्स. क्लियर? सो फर्स्ट ऑफ ऑल स्कोप के अंडर हम लोग स्टडी करने वाले हैं नेचर ऑफ स्टैटिस्टिक्स. क्लियर? सो अंडर द नेचर ऑफ स्टैटिस्टिक्स यहां पर हमने इंफॉर्मेशन मेंशन की है. क्लियर? सो नेचर जो है, क्लियर, इट मींस कि स्टैटिस्टिक्स का नेचर किस फॉर्म में है. क्लियर? स्टैटिस्टिक्स का एज ए ब्रांच ऑफ इकोनॉमिक्स अगर हम लोग देखें तो स्टैटिस्टिक्स का नेचर किस फॉर्म में रिफ्लेक्ट होता है एंड देन जनरली कभी भी जब भी हम लोग बात करते हैं किसी सब्जेक्ट की, ठीक है, तो सब्जेक्ट के नेचर के रिगार्डिंग अगर हमारा डिस्कशन होता है तो वहां पर दो ही चीजें निकल के आती है कि कोई भी सब्जेक्ट साइंटिफिक वे में स्टडी उसकी होती है या फिर वो एज अ आर्ट जो है वो कंसिडर किया जाता है. क्लियर स्टूडेंट्स? तो इसी फॉर्म में हमें भी यहां पर स्टडी करनी है. सो नेचर ऑफ स्टैटिस्टिक्स जो है इसे भी हम लोग एज अ साइंस और एज अ आर्ट, ठीक है, इट मींस कि स्टैटिस्टिक्स साइंस है या स्टैटिस्टिक्स क्या है? आर्ट है. इस फॉर्म में हम लोग जो वो यहां पर स्टडी स्टूडेंट्स करने वाले हैं एंड देन काफी ज्यादा जो है वो इंटरेस्टिंग वीडियो हमारी होने वाली. क्लियर? सो अकॉर्डिंग टू प्रोफेसर टिप्पेट, क्लियर, ये एक हमारे स्टैटिस्टिशियन है. ठीक है? प्रोफेसर टिप्पेट जो है ये हमारे एक स्टैटिस्टिशियन है एंड देन इन्होंने ये कहा है कि स्टैटिस्टिक्स, क्लियर, स्टैटिस्टिक्स क्या है भाई? दोनों है. इट मींस कि साइंस भी है एंड देन आर्ट भी है. क्लियर? सो अकॉर्डिंग टू प्रोफेसर टिप्पेट स्टैटिस्टिक्स इज बोथ साइंस एज वेल एज एन आर्ट. क्लियर? सो साइंस भी है एंड देन आर्ट भी है. अब साइंस के लिए क्या रिक्वायरमेंट्स होती है एंड देन आर्ट के लिए क्या रिक्वायरमेंट होती है, तो ये दोनों हम लोग देखेंगे. देखिए जब भी साइंस की बात आती है तो साइंस में हम लोग क्या करते हैं? सिस्टमेटिक, साइंटिफिक, क्लियर, एंड ऑर्गेनाइज स्टडी जहां पर भी हो रही है वो साइंस को रिफ्लेक्ट करता है स्टूडेंट. वो जो हमारा फेनोमेना है या वो जो हमारा सब्जेक्ट है वो साइंस को रिफ्लेक्ट करता है. क्लियर? ओके? सो इसी फॉर्म में टिप्पेट ने यहां पर डिक्लेयर किया है कि भाई स्टैटिस्टिक्स दोनों है, साइंस एज वेल एज एन आर्ट है. क्लियर? तो साइंस कैसे है एंड देन आर्ट कैसे है? सो फर्स्ट ऑफ ऑल एज अ साइंस हम लोग यहां पर देख रहे हैं. सो एज अ साइंस Statistics studies numerical data in a scientific or in a systematic manner. क्लियर? सो जब भी हम लोग स्टैटिस्टिक्स को डिस्कस करते हैं, ठीक है, तो यहां पर सिस्टमैटिक मैनर में, क्लियर, सिस्टमैटिक ऑर्गेनाइज मैनर में एंड देन साइंटिफिक वे में क्या होती है स्टूडेंट्स? स्टडी होती है. क्लियर? सिस्टमैटिक मैनर, ऑर्गेनाइज वे, इसका मतलब क्या है? क्लियर? तो यहां पर जो भी हमारी स्टेप्स होती है वो एक ऑर्गेनाइज, एक पैटर्न को फॉलो करती है, एक सीक्वेंशियल फॉर्म में स्टडी होती है, एक स्ट्रक्चर्ड फॉर्म में स्टडी होती है स्टूडेंट्स. इसीलिए स्टैटिस्टिक्स को यहां पर हम लोग क्या कंसीडर कर रहे हैं? एज अ साइंस. क्लियर? अब सिस्टमेटिक एंड ऑर्गेनाइज स्टडी, सो फॉर एग्जांपल अगर हम लोग यहां पर बात करते हैं स्टैटिस्टिकल स्टेजेस, क्लियर, तो 5 स्टेजेस जो है वो हमारी यहां पर लास्ट वीडियो में हम लोगों ने डिस्कस किए. क्लियर? सो 5 स्टेजेस में फर्स्ट ऑफ ऑल जो है भाई वो क्या है? कलेक्शन. ठीक है? सेकंड वन इज व्हाट? ऑर्गेनाइजेशन. थर्ड वन इज व्हाट? प्रेजेंटेशन. फोर्थ वन इज व्हाट? एनालिसिस. ठीक है? एंड देन फिफ्थ वन इज इंटरप्रिटेशन. ठीक है? सो स्टूडेंट्स ये जो 5 स्टेजेस है, क्लियर, यहां पर हम लोग जो स्टडी करते हैं किसी भी इकोनॉमिक प्रॉब्लम को, किसी भी इकोनॉमिक इश्यूज को, तो एक सिस्टमेटिक जो हमारा स्टेप्स है उसे हम लोग फॉलो करते हैं. फर्स्ट ऑफ ऑल कलेक्शन करेंगे, देन ऑर्गेनाइज होगा, देन प्रेजेंटेशन, देन एनालिसिस एंड देन इंटरप्रिटेशन. तो ये एक सिस्टमेटिक ऑर्डर में हम लोग स्टडी कर रहे हैं स्टूडेंट्स. क्लियर? एक ऑर्गेनाइज वे में हम लोग स्टडी करते हैं. इसीलिए
स्टैटिस्टिक्स को हम लोग साइंस कंसीडर करते हैं। क्लियर? क्योंकि यहां पर स्ट्रक्चर्ड फॉर्म में, ऑर्गेनाइज वे में एंड देन साइंटिफिक मैनर में स्टडी होती है। क्लियर स्टूडेंट्स? सो कलेक्शन, ऑर्गेनाइजेशन, प्रेजेंटेशन, एनालिसिस एंड इंटरप्रिटेशन, ये सारी जो हमारी स्टेजेस है, ये सीक्वेंस को एक ऑर्गेनाइज वे में एंड देन एक स्ट्रक्चर्ड फॉर्म में स्टडी को रिफ्लेक्ट करती है स्टूडेंट। इसीलिए स्टैटिस्टिक्स यहां पर क्या है? साइंस कंसीडर होता है। ठीक है? साइंटिफिक अप्रोचेस जो है वो भी यहां पर यूज होते हैं। क्लियर? सो इसीलिए साइंस कंसीडर हो रहा है। नाउ नेक्स्ट पार्ट इज व्हाट? इज एन आर्ट। क्लियर? तो टिप्पेट ने कहा है, प्रोफेसर टिप्पेट ने कहा है कि स्टैटिस्टिक्स क्या भाई? एक आर्ट भी है। तो आर्ट कैसे है? ठीक है, तो एज एन आर्ट हम लोग स्टैटिस्टिक्स की स्टडी करते हैं। अब आर्ट वाला जो पार्ट है स्टूडेंट्स, ठीक है, आर्ट जो है, आर्ट इट मींस व्हाट की स्किल। ठीक है, स्किल पर बेस्ड होती है हमारी आर्ट। क्लियर? तो यहां पर स्किल ओरिएंटेड क्या है स्टैटिस्टिक्स में? क्या ऐसी क्वालिटीज है जिनके बेसिस पर किसी भी प्रॉब्लम को ऑन द बेसिस ऑफ स्किल्स हम लोग क्या कर सकते हैं भाई? फाइंड आउट कर सकते हैं, उसे उनके मैग्नीट्यूड को, उनके वॉल्यूम को पता कर सकते हैं। ठीक है, तो यहां पर हमें देखना है स्किल्स। सो स्टैटिस्टिक्स एज ए आर्ट इसलिए कंसीडर होता है क्योंकि स्टैटिस्टिक्स हमें वो स्किल्स प्रोवाइड कर रहा है जिसके बेसिस पर हम लोग रियल लाइफ प्रॉब्लम को क्या कर सकते हैं? समझ सकते हैं, रियल लाइफ प्रॉब्लम को अंडरस्टैंड कर सकते हैं, रियल लाइफ प्रॉब्लम के मैग्नीट्यूड एज वेल एज वॉल्यूम को हम लोग समझ सकते हैं स्टूडेंट। इसीलिए प्रोफेसर टिप्पेट ने यह कहा है कि स्टैटिस्टिक्स एक आर्ट भी है। क्लियर? क्योंकि रियल लाइफ प्रॉब्लम्स पर फोकस करता है, रियल लाइफ प्रॉब्लम को समझने में हमें हेल्प करता है। क्लियर? सो एज एन आर्ट स्टैटिस्टिक्स रिलेट टू क्वांटिटेटिव डेटा टू द रियल लाइफ प्रॉब्लम। क्लियर? तो ये जो रियल लाइफ प्रॉब्लम्स है, रियल लाइफ प्रॉब्लम्स को रिफ्लेक्ट करने वाली इंफॉर्मेशन यहां पर रिफ्लेक्ट होती है स्टैटिस्टिक्स में। क्लियर? एंड नाउ by using statistical data we are able to analyze and understand the what real life problem. क्लियर? तो स्टेटिस्टिकल डेटा के बेसिस पर, स्टेटिस्टिकल न्यूमेरिकल फैक्ट के बेसिस पर हम लोग रियल लाइफ प्रॉब्लम को एनालाइज भी कर सकते हैं एंड देन समझ भी सकते हैं, अंडरस्टैंड भी कर सकते हैं स्टूडेंट्स। क्लियर? सो बाय यूजिंग स्टेटिस्टिकल डेटा वी आर एबल टू एनालाइज एंड अंडरस्टैंड द रियल लाइफ प्रॉब्लम्स। ठीक है, तो रियल लाइफ प्रॉब्लम्स को समझना, उन्हें एनालाइज करना भी क्या है? पॉसिबल है ओनली बिकॉज ऑफ व्हाट? न्यूमेरिकल फैक्ट। एंड न्यूमेरिकल फैक्ट जो है वो है किसका पार्ट? स्टैटिस्टिक्स का। सो स्टैटिस्टिक्स हमें यहां पर एक क्या है? स्किल प्रोवाइड कर रहा है जिससे हम लोग रियल लाइफ प्रॉब्लम्स को समझ सकते हैं, उन्हें अंडरस्टैंड कर सकते हैं स्टूडेंट्स। क्लियर? तो ये जो है, ये जो क्वालिटी है स्टैटिस्टिक्स की, यही क्वालिटी यहां पर रिफ्लेक्ट कर रही है कि स्टैटिस्टिक्स क्या है? आर्ट है। क्लियर? जिस आर्ट की हेल्प से हम लोग क्या करते हैं? रियल लाइफ प्रॉब्लम्स को क्लियर अंडरस्टैंड करना, एनालाइज करना, क्लियर, एंड देन उनके वॉल्यूम एंड मैग्नीट्यूड को समझते हैं। सो दैट्स व्हाई प्रोफेसर टिप्पेट सेज दैट स्टैटिस्टिक्स इज व्हाट? साइंस एज वेल एज एन आर्ट। तो दोनों की क्वालिटीज यहां पर है, सिस्टमेटिक ऑर्गेनाइज वे में स्टडी हो रही है इसलिए साइंस कंसीडर कर रहे हैं एंड देन यहां पर हम लोग रियल लाइफ प्रॉब्लम को समझ सकते हैं, एनालाइज कर सकते हैं, वो स्किल, वो डेटा, वो न्यूमेरिकल फैक्ट्स भी हमें मिलते हैं, इसलिए हम इसे एज एन आर्ट भी कंसीडर कर रहे हैं स्टूडेंट्स। क्लियर? तो ये जो पार्ट है ये हमारा रिगार्डिंग द व्हाट? नेचर ऑफ स्टैटिस्टिक्स हुआ। क्लियर? सो नेचर वाला पार्ट जो वो हमारा कंप्लीट हुआ। क्लियर? जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट लीजिए एंड देन इसके बाद हम लोग डिस्कस करेंगे सब्जेक्ट मैटर ऑफ स्टैटिस्टिक्स। सो स्टूडेंट नेक्स्ट पार्ट इज व्हाट? सब्जेक्ट मैटर ऑफ स्टैटिस्टिक्स। क्लियर? तो सब्जेक्ट मैटर जो है वो हमारा स्टैटिस्टिक्स में क्या होता है? इट मींस कि यहां पर हम लोग क्या डिस्कस करते हैं। क्लियर? तो वही पार्ट जो है वो हम लोग यहां पर डिस्कस करेंगे एंड देन सब्जेक्ट मैटर के रिगार्डिंग भी सारी इंफॉर्मेशन यहां पर मैंने मेंशन कर दी है। क्लियर? सो अंडर द सब्जेक्ट मैटर, क्लियर, it includes two components. Clear? So statistics includes two components regarding the what? Subject matter. तो दो components क्या है भाई हमारे? First of all what? Descriptive statistics and second one is what? Inferential statistics. Clear? तो descriptive statistics and inferential statistics ये दो वे में हम लोग इन टू कंपोनेंट्स के फॉर्म में हम लोग स्टैटिस्टिक्स के सब्जेक्ट मैटर को स्टडी करेंगे। क्लियर? तो अब डिस्क्रिप्टिव स्टैटिस्टिक्स जो है ये भी एक बहुत बड़ा पार्ट है। क्लियर? एंड देन इन्फेरेंशियल स्टैटिस्टिक्स भी बहुत बड़ा पार्ट है। क्लियर? अब इन दोनों पार्ट में क्या हमारे डिस्कशन का या क्या हमारी स्टडी का मटेरियल जो है वो यहाँ पर होता है, तो वही हम लोग यहाँ पर डिस्कस करेंगे। सो अंडर द डिस्क्रिप्टिव स्टैटिस्टिक्स, क्लियर, यहाँ पर पूरा डिस्क्रिप्टिव वे में जाना है, पूरा लॉन्ग वे में जाना है हमें। क्लियर? एंड देन स्टैटिस्टिकल स्टडीज जो उन्हें परफॉर्म करना है। क्लियर? सो अंडर द डिस्क्रिप्टिव स्टैटिस्टिक्स, so it refers to those methods which are used for the collection, organization, presentation, analysis as well as interpretation of data
क्लियर। तो यहां पर जो है भाई वो क्या, किन मेथड्स पर हम लोग फोकस करते हैं डिस्क्रिप्टिव स्टैटिस्टिक्स में, तो यहां पर हम लोग फोकस करते हैं वो सारी मेथड्स जो रिलेटेड है किससे, जो रिलेटेड है हमारा कलेक्शन ऑफ डेटा से। क्लियर, डेटा को कलेक्ट करना, ऑर्गेनाइजेशन, डेटा को सीक्वेंशियली ऑर्गेनाइज वे में, ठीक है, अरेंज करना, एंड देन प्रेजेंटेशन, डेटा का एग्जीबिशन करना। क्लियर। एंड नाउ नेक्स्ट थिंग इज व्हाट, एनालिसिस ऑफ डेटा, एवरेजेस, परसेंटेज फाइंड आउट करना, एंड देन इंटरप्रिटेशन ऑफ डेटा, डेटा को एक्सप्लेन करना ऑन द बेसिस ऑफ व्हाट, एवरेजेस एंड परसेंटेज। क्लियर। तो ये सारा जो पार्ट है, इस पार्ट से रिलेटेड जितनी भी मेथड्स एंड टेक्निक्स है वो हमारे डिस्क्रिप्टिव स्टैटिस्टिक्स का पार्ट होती है स्टूडेंट्स। क्लियर। सो डिस्क्रिप्टिव स्टैटिस्टिक्स रेफर्स टू दोज मेथड्स विच आर यूज्ड फॉर द कलेक्शन, ऑर्गेनाइजेशन, प्रेजेंटेशन, एनालिसिस एज वेल एज इंटरप्रिटेशन ऑफ डेटा। क्लियर। तो ये हमारा पार्ट जो है वो डिस्क्रिप्टिव स्टैटिस्टिक्स में होता है। ठीक है। अब यहां पर हम लोग क्या जनरली जो है किस तरह की मेथड्स या किस तरह के टूल्स का यूटिलाइजेशन करते हैं, तो वो भी हमने यहां मेंशन किया है। सो दिस मेथड्स relate to such estimations as measurement of what, central tendency, measurement of dispersion, measurement of correlation, ठीक है, एंड देन आगे का जो पार्ट है। क्लियर। तो इन सभी मेथड्स पर हम लोग यहां पर फोकस करते हैं डिस्क्रिप्टिव स्टैटिस्टिक्स में। क्लियर। सो मेजरमेंट ऑफ सेंट्रल टेंडेंसी, ये भी हमारा डिस्क्रिप्टिव स्टैटिस्टिक्स का पार्ट होता है। ठीक है। मेजरमेंट ऑफ सेंट्रल टेंडेंसी, क्लियर, डिस्पर्सन, कोरिलेशन, ठीक है, एंड देन डेटा कलेक्शन से रिलेटेड जो मेथड्स हैं, ठीक है, ऑर्गेनाइजेशन से रिलेटेड जो हमारे टूल्स एंड मेथड्स हैं, ठीक है, प्रेजेंटेशन से रिलेटेड। तो ये पूरा लॉन्ग वे में पूरा एकदम डिस्क्रिप्टिव एंड देन डिटेल फॉर्म में जो है वो हमारा डिस्क्रिप्टिव स्टैटिस्टिक्स का पार्ट होता है। क्लियर। एंड देन यहां पर वो सारी मेथड्स जिनका यूटिलाइजेशन हम लोग कलेक्शन, ऑर्गेनाइजेशन, प्रेजेंटेशन एज वेल एज इंटरप्रिटेशन ऑफ डेटा में करते हैं स्टूडेंट्स। क्लियर। तो ये पार्ट हमारा डिस्क्रिप्टिव स्टैटिस्टिक्स का पार्ट है। क्लियर। यहां पर हम लोग सेंट्रल टेंडेंसी में जाते हैं, मीन, मोड, मीडियन फाइंड आउट करते हैं। क्लियर। डिस्पर्सन में जाते हैं हम लोग रेंज, क्वार्टाइल डेविएशन, स्टैंडर्ड डेविएशन, मीन डेविएशन, अभी सिर्फ आपके लिए नाम काफी है। बाद जो नेक्स्ट पार्ट है हमारा, ठीक है, या जो नेक्स्ट कंपोनेंट है हमारा रिगार्डिंग द व्हाट सब्जेक्ट मैटर ऑफ स्टैटिस्टिक्स, इन्फेरेंशियल स्टैटिस्टिक्स। क्लियर। सो अंडर द इन्फेरेंशियल स्टैटिस्टिक्स it refers to all such methods by which conclusion are drawn relating to the universe or population on the basis of given sample। ठीक है। तो यहां पर इन्फेरेंशियल स्टैटिस्टिक्स जो है यहां पर हम लोग इन डिटेल नहीं जाते हैं। ठीक है। यहां पर हम लोग जो कंक्लूजन्स या जो रिजल्ट्स फाइंड आउट करते हैं वो ऑन द बेसिस ऑफ सैंपल या ऑन द बेसिस ऑफ क्या करते हैं, यूनिवर्स। ठीक है। तो यूनिवर्स का जो सैंपल है, यूनिवर्स का जो सैंपल है वो हम लोग यहां पर लेते हैं। ठीक है। पॉपुलेशन से एक सैंपल लेते हैं, देन उसके बेसिस पर हम लोग क्या करते हैं, रिजल्ट्स जो है वो फाइंड आउट करते हैं स्टूडेंट्स। क्लियर। तो ये इन्फेरेंशियल स्टैटिस्टिक्स का पार्ट है। सो इट रेफर्स टू ऑल सच मेथड्स बाय विच द कंक्लूजन आर ड्रॉन रिलेटिंग टू यूनिवर्स और पॉपुलेशन ऑन द बेसिस ऑफ गिवन सैंपल। ठीक है। तो जो भी हमारी पॉपुलेशन, अच्छा पॉपुलेशन एंड यूनिवर्स क्या है, ठीक है, यूनिवर्स जो यहां पर वर्ड आया, ठीक है, यूनिवर्स एंड पॉपुलेशन, ये जो है ये क्या रिफ्लेक्ट करता है स्टूडेंट, तो ये रिफ्लेक्ट करता है एग्रीगेट्स ऑफ आइटम्स। क्लियर। तो सारे जो आइटम्स है ये हमारे यूनिवर्स को रिफ्लेक्ट करते हैं, हमारे पॉपुलेशन को रिफ्लेक्ट करते हैं। क्लियर। फॉर एग्जांपल अगर एक पर्टिकुलर क्लास है, ठीक है, जैसे 12th कॉमर्स एक क्लास है, 12th कॉमर्स में 40 स्टूडेंट्स है। ठीक है। टोटल स्ट्रेंथ जो है वो कितना है, 40 स्टूडेंट का हमारा टोटल जो है वो स्ट्रेंथ है। ठीक है। सो 40 जो है यहां पर क्या हो गया, हमारा साइज ऑफ यूनिवर्स हो गया। ठीक है। एंड देन अब अगर हमें कोई भी स्टडी करनी है तो उस स्टडी के लिए हमें पूरे 40 स्टूडेंट्स को एग्जामिन नहीं करना है, हमें क्या करना है, आउट ऑफ 40 एक सैंपल लेना है। ठीक है। सैंपल इट मींस रिप्रेजेंटेटिव ग्रुप जो है वो हमें चूज करना है। ठीक है। तो आउट ऑफ 40 हम लोगों ने क्या किया, 10 स्टूडेंट का एक रिप्रेजेंटेटिव ग्रुप यहां पर ले लिया। ठीक है। अब इन 10 स्टूडेंट से हम लोग डेटा कलेक्ट करेंगे और देन जो भी रिजल्ट निकलेंगे वो सारे रिजल्ट जो है वो हम लोग क्या करेंगे, अप्लाई कर देंगे पूरे यूनिवर्स पर, पॉपुलेशन पर। तो इस तरह से जो हमारा स्टडी जो होता है वो हमारे इन्फेरेंशियल स्टैटिस्टिक्स का पार्ट होता है स्टूडेंट्स। क्लियर। सो फॉर एग्जांपल की हमें स्टूडेंट्स की एवरेज हाइट जो है वो पता करनी है। ठीक है। तो एवरेज हाइट पता करने के लिए हम पूरे 40 स्टूडेंट्स जो है, ठीक है, पूरे 40 स्टूडेंट्स की एवरेज हाइट नहीं या पूरे 40 स्टूडेंट्स की हाइट हम कलेक्ट नहीं करेंगे, हम लोग यहां पर एक सैंपल जो है, ठीक है, वो एक रिप्रेजेंटेटिव ग्रुप जो है वो बनाएंगे। सो आउट ऑफ 40 स्टूडेंट हम लोग क्या करेंगे, 10 स्टूडेंट का हम लोगों ने एक रिप्रेजेंटेटिव ग्रुप बना लिया स्टूडेंट्स। क्लियर। एंड देन इन 10 स्टूडेंट्स से हम लोग हाइट जो है वो यहां पर पता करेंगे। एंड देन जो भी यहां से हाइट के रिगार्डिंग डेटा हमें मिलेगा उसके बेसिस पर हम लोग रिजल्ट निकालेंगे। एंड देन जो भी रिजल्ट आएगा वो हमारे पूरे यूनिवर्स पर एप्लीकेबल हो जाएगा। क्लियर स्टूडेंट्स। तो ये जो इस तरह से स्टडी होती है, सैंपल के बेसिस पर स्टडी होती है। क्लियर। ये पार्ट जो हमारा वो इन्फेरेंशियल स्टैटिस्टिक्स का
पार्ट होता है स्टूडेंट्स। क्लियर? इन डिटेल हम लोग पूरी जो यूनिवर्स की यूनिट्स है उन सभी को इन्वेस्टिगेट नहीं करते हैं, एक सैंपल लेते हैं, ठीक है, एक रिप्रेजेंटेटिव ग्रुप वहां से डिसाइड करते हैं एंड देन उसके बेसिस पर हम लोग रिजल्ट निकालते हैं और वही सारे रिजल्ट्स जो है वो एप्लीकेबल होते हैं हमारे पूरे पॉपुलेशन पर या पूरे यूनिवर्स पर, ठीक है। एंड देन यूनिवर्स क्या होता है हमारा? यूनिवर्स होता है हमारा एग्रीगेट्स ऑफ ऑल द यूनिट्स, ठीक है। तो पूरी यूनिट्स का जो एग्रीगेट है, ठीक है, वो हमारे यूनिवर्स को रिफ्लेक्ट करता है स्टूडेंट्स। क्लियर? तो ये रिगार्डिंग द सब्जेक्ट मैटर ऑफ स्टैटिस्टिक्स हमारा डिस्कशन। क्लियर? डिस्क्रिप्टिव एंड इंफेरेंशियल स्टैटिस्टिक्स को हम लोगों ने यहां पर डिस्कस किया, यही दोनों मिलकर सब्जेक्ट मैटर को डिसाइड करते हैं स्टूडेंट्स। क्लियर? तो जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट लीजिए एंड देन इसके बाद हम लोग आते हैं लिमिटेशंस ऑफ स्टैटिस्टिक्स। सो स्टूडेंट नेक्स्ट पार्ट इज व्हाट? लिमिटेशंस ऑफ स्टैटिस्टिक्स। क्लियर? तो ये भी हमारे स्कोप का पार्ट है। क्लियर? इट मींस की कैरेक्टर स्टैटिस्टिक्स जो है, स्टैटिस्टिक्स की क्या लिमिटेशंस है, स्टैटिस्टिक्स किस पर्टिकुलर लिमिट तक जो है वो वर्क करता है एंड देन किस पर्टिकुलर लिमिट तक ही स्टैटिस्टिक्स का अप्रोच जो है वो हम लोग यूज कर सकते हैं, ठीक है, एंड देन किस पर्टिकुलर लिमिट तक हम लोग इसको नहीं लेकर जा सकते। तो ये जो पार्ट है स्टूडेंट, ये लिमिटेशंस वाला पार्ट है, ठीक है। तो वही लिमिटेशंस जो वो हम लोग यहाँ डिस्कस करने वाले हैं एंड देन सारी लिमिटेशंस जो मैंने यहाँ पर मेंशन कर दी है। सो वन बाय वन हम लोग इसको डिस्कस करते हैं। क्लियर? सो फर्स्ट ऑफ ऑल लिमिटेशंस में हम लोग देख रहे हैं स्टडी ऑफ न्यूमेरिकल फैक्ट्स ओनली। क्लियर? स्टडी ऑफ न्यूमेरिकल फैक्ट्स ओनली। क्लियर? सो स्टूडेंट्स स्टैटिस्टिक्स ओनली डील करता है न्यूमेरिकल फैक्ट्स से। क्लियर? इट मींस जो भी इंफॉर्मेशन इन टर्म्स ऑफ नंबर में रिफ्लेक्ट हो रही है, जो भी इंफॉर्मेशन क्वांटिटेटिव फॉर्म में रिफ्लेक्ट हो रही है, वो स्टैटिस्टिक्स का पार्ट है। एंड देन जो क्वालिटेटिव फॉर्म में रिफ्लेक्ट हो रही है, जो क्वालिटेटिव वे में रिफ्लेक्ट हो रही है, वो स्टैटिस्टिक्स का पार्ट नहीं होती स्टूडेंट्स। क्लियर? फॉर एग्जांपल अगर हम लोग मार्क्स ले रहे हैं, ठीक है, पर्टिकुलर सब्जेक्ट में, ठीक है, अगर हम लोग इकोनॉमिक्स की बात करें, इकोनॉमिक्स में स्टूडेंट के मार्क्स है, ठीक है, तो क्वांटिटेटिव फॉर्म में रिफ्लेक्ट कर रहे हैं, स्टैटिस्टिक्स का पार्ट कंसीडर होगा, ठीक है। पॉवर्टी को हम लोग मेजर कर रहे हैं, ठीक है, उसके रिगार्डिंग डेटा हमारे पास, बेसिक रिक्वायरमेंट्स के रिगार्डिंग डेटा हम लोग कलेक्ट कर रहे हैं, स्टैटिस्टिक्स का पार्ट है। अनएम्प्लॉयमेंट के रिगार्डिंग डेटा हम लोग ले रहे हैं, स्टैटिस्टिक्स का पार्ट है, क्योंकि इन्हें नंबर्स में एक्सप्रेस कर पाते हैं हम लोग, तो ये स्टैटिस्टिक्स का पार्ट है। क्लियर? बट जो क्वालिटेटिव फॉर्म में जो डेटा होता है, ठीक है, या क्वालिटेटिव फॉर्म में जो इंफॉर्मेशन है, ठीक है, जैसे कुछ क्वालिटीज है, लाइक जैसे ऑनेस्टी है, ठीक है, पेट्रोटिज्म है, ठीक है, विजडम है, ठीक है, फ्रेंडशिप है, तो ये सारी जो क्वालिटीज है, इन क्वालिटीज को हम लोग नंबर्स में एक्सप्रेस कर सकते हैं? नहीं। तो यहां पर स्टैटिस्टिक्स क्या है भाई? लिमिटेड हो जाता है। स्टैटिस्टिक्स कब तक काम करेगा? तब तक जहां तक न्यूमेरिकल फैक्ट के फॉर्म में हम लोग इंफॉर्मेशन को रिफ्लेक्ट कर पाए या न्यूमेरिकल वे में हम लोग इंफॉर्मेशन को रिफ्लेक्ट कर पाए, वहीं तक स्टैटिस्टिक्स यूजफुल है। जहां पर क्वालिटी की बात आ जाती है, क्वालिटेटिव इंफॉर्मेशन आ जाती है, वहां पर स्टैटिस्टिक्स फेल हो जाता है। क्लियर? सो स्टडी ऑफ न्यूमेरिकल फैक्ट्स ओनली। सेकंड थिंग इज व्हाट? स्टडी ऑफ एग्रीगेट्स ओनली। क्लियर? सो स्टूडेंट स्टैटिस्टिक्स में ऑलवेज हम लोग फोकस करते हैं एग्रीगेट्स पर, ग्रुप ऑफ डेटा पर। क्लियर? इट मींस जो भी इंफॉर्मेशन या जो भी डेटा हमें स्टैटिस्टिक्स में हम लोग स्टडी करते हैं, वो ग्रुप फॉर्म में होना चाहिए, एग्रीगेट फॉर्म में होना चाहिए। इट मींस सिंगल नंबर का कोई भी यहां पर मीनिंग नहीं होता है। क्लियर? इट मींस अगर हम लोग बात करें कि भाई 40 मार्क्स जो है वो एक स्टूडेंट लेकर आया है, ठीक है, 40 मार्क्स स्टूडेंट एक लेकर आया है, तो ये 40 मार्क्स अगर सिंगल स्टूडेंट के, इसका कोई मीनिंग नहीं है। ठीक है, हमें यहाँ पर अगर कुछ भी स्टैटिस्टिकल ट्रीटमेंट करना है, अगर हमें यहाँ पर रिजल्ट्स निकालने हैं, परसेंटेज निकालना, तो उसके लिए हमारे पास क्या होना चाहिए? ग्रुप में डेटा होना चाहिए। ठीक है, हमारे पास एग्रीगेट के फॉर्म में डेटा होना चाहिए, तभी जाकर हम लोग यहाँ पर स्टैटिस्टिकल ट्रीटमेंट कर पाएंगे या स्टैटिस्टिक्स को यूज कर पाएंगे। क्लियर? अगर सिंगल फैक्ट है, उसका कोई यूटिलाइजेशन नहीं है, स्टैटिस्टिक्स में उसका कोई यूज नहीं है, स्टैटिस्टिकल सेंस वहां पर रिफ्लेक्ट नहीं होता स्टूडेंट्स। क्लियर? सो सेकंड थिंग इज व्हाट? एग्रीगेट्स की रिक्वायरमेंट होती है, जहां एग्रीगेट्स नहीं है वहां स्टैटिस्टिक्स का यूज नहीं हो पाएगा। ठीक है, सेकंड थर्ड वन इज व्हाट? होमोजेनिटी ऑफ डेटा एन एसेंशियल रिक्वायरमेंट। सो स्टूडेंट्स, जब भी हम लोग स्टैटिस्टिक्स का यूटिलाइजेशन करें, होमोजेनिटी हमें रिक्वायर्ड होती है डेटा में। होमोजेनिटी इट मींस व्हाट? कि अगर हम लोग स्टैटिस्टिक यूज कर रहे हैं, ठीक है, एंड देन कुछ भी रिजल्ट्स अगर हम लोग निकाल रहे हैं, डेटा को अगर कंपेयर कर रहे हैं, तो यहां पर क्या होनी चाहिए? डेटा के अंदर होमोजेनिटी होनी चाहिए। इट मींस कि सिंगल कैरेक्टरिस्टिक्स पर बेस्ड डेटा होना चाहिए, डेटा में सिमिलरिटी होनी चाहिए। अगर डेटा में सिमिलरिटी नहीं है, इट मींस अगर डेटा में सिमिलरिटी नहीं है, तो डेटा को ना तो हम कंपेयर कर सकते हैं, ना ही उसे एनालाइज कर पाएंगे। ठीक है, सो होमोजेनिटी, सिमिलरिटी जो है वो होनी चाहिए। ठीक है, ये जो होमोजेनिटी फैक्टर है, ये मस्ट होना चाहिए जब भी हम लोग स्टैटिस्टिक्स की बात करते हैं, जब भी हम लोग स्टैटिस्टिक्स की स्टडी करते हैं स्टूडेंट। क्लियर? सो अगर हम लोग बात कर रहे हैं, कोई हमारे पास ग्रुप है, अगर उस ग्रुप में अगर हम लोग फाइंड आउट कर रहे हैं एजुकेशन
जो स्टेटस है वो क्या है, एजुकेशनल स्टेटस क्या है। सो एजुकेशन एक हमारा क्या होगा भाई, कैरेक्टरिस्टिक्स होगा। अब यहाँ पर जो डेटा है वो रिगार्डिंग द एजुकेशन ही हमें लेना है, तभी जाकर हम लोग क्या कर पाएंगे, एक पर्सन को सेकंड पर्सन से कंपेयर कर पाएंगे, ठीक है। ऐसा नहीं है कि किसी का एजुकेशन, किसी का एम्प्लॉयमेंट स्टेटस और किसी का पॉवर्टी का स्टेटस हम लोगों ने ले लिया तो ये कंपैरिजन नहीं हो पाएगा। सिमिलरिटी होनी चाहिए डेटा में, ये एक एसेंशियल रिक्वायरमेंट है। अगर डेटा में सिमिलरिटी नहीं है, कैरेक्टरिस्टिक्स, सिंगल कैरेक्टरिस्टिक्स पर बेस्ड अगर डेटा नहीं है तो वहां पर स्टैटिस्टिक्स का कोई मीनिंग नहीं है, स्टैटिस्टिक्स का यूज हम लोग नहीं कर पाएंगे, कंपैरिजन पॉसिबल नहीं है डेटा में। सो होमोजेनिटी होनी चाहिए, सिमिलरिटी होनी चाहिए डेटा में। अगर हम लोग बात कर रहे हैं इकोनॉमिक्स के मार्क्स की, तो सभी स्टूडेंट्स के हमारे पास इकोनॉमिक्स के मार्क्स होने चाहिए, ठीक है। अगर हम एक स्टूडेंट से इकोनॉमिक्स के मार्क्स लें, एक से इंग्लिश के लें और एक से अगर अकाउंटेंसी के लेंगे तो यहां पर कंपैरिजन नहीं हो पाएगा, ठीक, क्योंकि तीनों सब्जेक्ट अलग अलग है, होमोजेनिटी नहीं है डेटा में, क्लियर। सो होमोजेनिटी फैक्टर मस्ट होना चाहिए, क्लियर। फोर्थ वन इज व्हाट, रिजल्ट आर ट्रू ओनली ऑन एन एवरेज, क्लियर। सो रिजल्ट यहां पर जो स्टैटिस्टिक्स में हमें मिलते हैं, जो कंक्लूजन्स मिलते हैं वो ट्रू होते हैं ओनली इन एन एवरेज वे, ठीक है। सो एवरेज फॉर्म में डेटा यहां पर क्या होता है भाई, ट्रू होता है, ठीक है। इट मींस कि 100% जो है एक्यूरेसी वो यहां पर रिफ्लेक्ट नहीं होती, ये हम लोगों ने कैरेक्टरिस्टिक्स में भी देखा था, ठीक है। रीजनेबल एक्यूरेसी हमें मिलती है। सो रिजल्ट्स आर ट्रू ओनली ऑन एन एवरेज, तो एवरेज फॉर्म में रिजल्ट्स क्या है यहां पर, ट्रू होते हैं, ठीक है। इट मींस कि ना तो पूरा सही है, 100% एक्यूरेसी नहीं है, ना ही पूरे एकदम रॉन्ग है, ठीक है। तो यहां पर एवरेज फॉर्म में, ठीक है। इट मींस कि डेटा जो है वो एक एवरेज एक्यूरेसी को रिफ्लेक्ट करता है, ठीक है। तो ये भी एक लिमिटेशन है स्टूडेंट्स के लिए। अब ये ऐसा क्यों होता है, क्योंकि जब भी हम लोग स्टैटिस्टिक्स का यूज करते हैं, जब भी हम लोग डेटा कलेक्ट करते हैं, तो 101% हमें एक्यूरेट डेटा नहीं मिलता है, क्लियर। एंड देन सेकंड थिंग इज व्हाट, कि यहां पर एरर्स भी जो है वो हमें फेस करने पड़ते हैं, ठीक है। तो एरर्स की वजह से भी क्या है, डेटा जो है वो हमें 100% ट्रू जो है वो नहीं मिल पाता है। सो उसके बेसिस पर अगर हम लोग कंक्लूजन्स निकालते हैं तो ऑन एन एवरेज ही एक्यूरेसी जो है वो निकल के आते हैं। तो रिजल्ट्स जो भी होते हैं, एवरेजेस जो भी होते हैं, वो एवरेज फॉर्म में ही क्या होते हैं, ट्रू होते हैं, क्लियर। तो ये भी एक पर्टिकुलरली लिमिटेशन जो है वो हमारे स्टैटिस्टिक्स का हुआ, क्लियर। नाउ नेक्स्ट वन इज विदाउट रेफरेंस रिजल्ट में प्रूव टू बी रॉन्ग, क्लियर। सो बिना रेफरेंस के अगर हम लोग यहां पर रिजल्ट्स फाइंड आउट करेंगे, ठीक है, या बिना रेफरेंस के अगर हम लोग रिजल्ट्स को अगर शो ऑफ करेंगे तो रिजल्ट्स जो है वो रॉन्ग रिफ्लेक्ट होंगे स्टूडेंट्स, क्लियर। इट मींस कि हमें वो रेफरेंस देना पड़ेगा, वो सारी कंडीशंस, वो सारे सर्कमटेंसेस बताने पड़ेंगे जिन सर्कमटेंसेस में हम लोगों ने स्टडी की है, क्लियर। सो फॉर एग्जांपल अगर एक कोई पर्टिकुलर प्लेस है, उस प्लेस का अगर हम लोग क्या कर रहे हैं भाई, मंथली एक्सपेंडिचर जो है वो फाइंड आउट कर रहे हैं, ठीक है। मंथली एक्सपेंडिचर जो है वो हम लोग यहां पर फाइंड आउट कर रहे हैं, ठीक है। अब ये मंथली एक्सपेंडिचर जो है इसके रिगार्डिंग हम लोगों ने डेटा कलेक्ट किया, एंड देन डेटा कलेक्ट करने के बाद जो हमारा एवरेज जो आया है वो क्या आया है, 10,000, क्लियर। सो 10,000 जो है पर मंथ एक्सपेंडिचर इस पर्टिकुलर प्लेस पर हो रहा है, या एक पर्टिकुलर मंथ में या पर्टिकुलर ड्यूरेशन जो अगर हम लोग ले, मींस की 2 या 3 मंथ का अगर हम लोग लेते हैं तो वहां पर एक्सपेंडिचर कितना निकल के आ रहा है, ऑन एन एवरेज 10,000, क्लियर। सो अब ये जो 10,000 का हम लोगों ने रिजल्ट फाइंड आउट किया है, इसके रिगार्डिंग हमें रेफरेंस देने पड़ेंगे, हमें बतानी पड़ेगी कि ये जो रिजल्ट या ये जो स्टडी हम लोगों ने की है ये किस कंडीशन में की है, किस सर्कमटेंसेस में की है, क्लियर। क्योंकि ये जो एक्सपेंडिचर है, ठीक है, एक नॉर्मल अगर कंडीशन में हम लोग देखें तो हाई ज्यादा रिफ्लेक्ट हो रहा है, ठीक है, हाई एक्सपेंडिचर रिफ्लेक्ट हो रहा है। एंड देन अगर हम इस रिजल्ट को अगर शो कर देते हैं विदाउट रेफरेंस तो ये रॉन्ग इंटरप्रेट होगा, क्लियर। सो हमें बतानी पड़ेगी कि इस पर्टिकुलर ड्यूरेशन में इन प्लेसेस पर वॉर कंडीशंस थी, ठीक है, इन प्लेसेस पर पीस नहीं था, ठीक है, लोग डरे हुए थे, इसीलिए लोगों ने स्टोरेज कर लिया कमोडिटीज का और उन्होंने एक्स्ट्रा एक्सपेंडिचर जो है वो कर दिया, इसी वजह से यहां पर एक्सपेंडिचर हाई रिफ्लेक्ट हो रहा है। सो ये सर्कमटेंसेस, ये कंडीशंस जो है वो हमें रिफ्लेक्ट करनी पड़ेगी, तब जाके रिजल्ट्स जो है वो ट्रू या रिजल्ट जो है वो हमारे करेक्ट रिफ्लेक्ट होते हैं, ठीक है। सो विदाउट रेफरेंस रिजल्ट क्या हो जाते हैं, हमारे रॉन्ग हो जाते हैं। हमें वो कंडीशंस, हमें वो सर्कमटेंसेस बताने पड़ेंगे जिन कंडीशंस में हम लोगों ने स्टडी कंप्लीट की है, क्लियर स्टूडेंट्स। तो ये भी एक यहां पर लिमिटेशंस जो है वो रिफ्लेक्ट हो रही है। नाउ नेक्स्ट थिंग इज व्हाट, कैन बी यूज ओनली बाय द एक्सपर्ट, क्लियर। सो स्टैटिस्टिक्स व्हाट यूज बाय द ओनली एक्सपर्ट पर्संस, ठीक है। तो एक्सपर्ट पर्सन जो है उन्हीं के थ्रू जो स्टैटिस्टिक्स है
वो यूज होता है। क्लियर? सो एक्सपर्ट पर्सन के थ्रू यूटिलाइज होना, इट मींस व्हाट, कि जिन लोगों को स्टैटिस्टिक्स का नॉलेज है, जो स्टैटिस्टिक्स के बारे में जानते हैं, जो स्टैटिस्टिक्स की मेथड्स को जानते हैं, वही लोग क्या कर सकते हैं, स्टैटिस्टिक्स का यूज कर सकते हैं, वही स्टैटिस्टिक्स के थ्रू रिजल्ट्स या कंक्लूजन्स निकाल सकते हैं स्टूडेंट्स। क्लियर? तो एक अनएजुकेटेड पर्सन, ठीक है, कोई एक ऐसा पर्सन जिसे स्टैटिस्टिकल मेथड्स या टूल्स की कोई इंफॉर्मेशन नहीं है, उसके लिए स्टैटिस्टिक्स का कोई यूज नहीं है स्टूडेंट्स। तो ये जो पार्ट है, ये भी हमारा एज ए लिमिटेशन रिफ्लेक्ट हो रहा है। इट मींस कि स्टैटिस्टिक्स सिर्फ एक्सपर्ट पर्सन के लिए ही यूजफुल है, ठीक है, एजुकेटेड पर्सन के लिए ही यूजफुल है, एंड देन उसमें भी जो स्टैटिस्टिक्स की जिसने स्टडी की है। क्लियर? तो ये भी एक लिमिटेशन जो वो यहां पर रिफ्लेक्ट हो रहा है कि एक्सपर्ट पर्सन के थ्रू ही इसका यूटिलाइजेशन होगा, कोई भी पर्सन जो है वो इसका यूटिलाइजेशन नहीं कर सकता एज ए नॉर्मल पर्सन। क्लियर? तो ये भी एक हमारा लिमिटेशन के फॉर्म में रिफ्लेक्ट हो रहा है स्टूडेंट्स। क्लियर? नाउ नेक्स्ट पार्ट इज व्हाट, प्रोन टू मिसयूज। सो स्टैटिस्टिक्स में जनरली मिसयूज काफी ज्यादा होता है स्टूडेंट्स। क्लियर? इट मींस कि जो भी स्टैटिस्टिकल इंफॉर्मेशन है, उन स्टैटिस्टिकल इंफॉर्मेशन का मिसयूज कई प्लेसेस पर हमें देखने को मिलता है। क्लियर? तो स्टैटिस्टिक्स जो है या जो न्यूमेरिकल फैक्ट्स हमारे पास होते हैं, वो हमारे लिए एक पॉजिटिव वे में भी वर्क करते हैं और एक नेगेटिव वे में भी वर्क करते हैं। ठीक है? इट मींस अगर सही प्लेस पर हम अगर डेटा का यूटिलाइजेशन करें या स्टैटिस्टिक्स का यूज करें तो अच्छे रिजल्ट्स मिलते हैं। ठीक है? और अगर उसे रॉन्ग वे में अगर यूज करेंगे तो उससे उतने ही नेगेटिव रिजल्ट्स जो वो हमें मिलते हैं। क्लियर? तो ये भी एक पार्ट जो है वो लिमिटेशन का पार्ट है। ठीक है? पॉलिटिशियंस होते हैं, पॉलिटिशियंस क्या करते हैं, डेटा का यूटिलाइजेशन करते हैं। ठीक है? कोई भी डेटा, कुछ भी मनगढ़ंत डेटा जो है वो लोगों के सामने बता देते हैं। ठीक है? एंड देन लोग उस पर भरोसा कर लेते हैं। ठीक है? जबकि वो डेटा सही नहीं होता है, लोग उससे क्या होते हैं, मिसगाइड हो जाते हैं। ठीक है? लोग भटक जाते हैं। तो ये मिसयूज है डेटा का। क्लियर? सो स्टूडेंट्स, ये जो पार्ट है ये हमारे लिमिटेशंस का पार्ट है रिगार्डिंग द व्हाट, स्टैटिस्टिक्स। सो स्टूडेंट्स, आज के इस वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छा लगा लाइक करिए, कमेंट करिए, ठीक है, वीडियो को शेयर करिए, एंड देन अगर चैनल पर न्यू है तो चैनल को अभी सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को प्रेस करिए, ठीक है, एंड देन ऑल पर क्लिक करिए ताकि मेरे आने वाले सारे वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको रेगुलरली मिलती रहे। सो स्टूडेंट्स, इससे पहले वाले सारे वीडियोस की लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, एंड देन उन्हें भी जाकर जल्दी से वॉच करना है। क्लियर स्टूडेंट्स? आज के इस वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, जय भारत।